for sharing your creativity at Wow Business and Fashion Awards. You know, Dr. Anu Mehta is a and philanthropist. He has successfully concocted a portion that blends tradition with noble practices, which gives him a contemporary approach to life. Anil Murarka of Mirakim Industries is a man on mission. And with a thunderous round of applause, let's do the exit of the chief guest who's going to come back, a visionary and veteran of the industry. Thank you so much. कॉन्सेप्ट जो शोभा मैडम ने निकाला है अपने आप में एक काबिल तारीफ है. आज वाव इज़ अ वर्ड, इट टॉक्स मोर ऑफ सब्सटेंस, मोर ऑफ व्हाट अ वुमन पावर इज़ ऑल अबाउट. टुडे इट इज़ ऑल अबाउट वुमन एम्पावरमेंट.
But the fact is, the crux is, whether you believe it or not, it's a wow effect for a woman 365 days of the year. It's not just this today. It is a wow moment, again I repeat, throughout the year. But to acknowledge those efforts of what a woman really does in life, that's what Shobhaji does here. It's absolutely stunning, fantastic, and all my heartfelt feelings towards her for taking these initiatives forward and making these women feel elevated at totality. There are lots of different fields. There are lots of people from different fields who have been felicitated. Business, fashion, television, lots of people. Of course, see, when we serve about women empowerment, women at large from all walks of life. That's what WOW is all about. That's the core reality. And this is the woman who has brought all these faces on a single platform, and she's taking it forward to a level next. The women empowerment in Bangladesh, any particular message you'd like to give boss, when we say it's all about women empowerment, who are we to talk about it? But still, since I've been told to talk a few words, these are the faces who take the Indian continent at a different level. I really look forward for these women of substance to do something much better in the years to come. का जो एंथम है दैट इज़ क्यूरेटेड बाय मी रिटन बाय मी एंड एज यू ऑल नो शोभा आर्या इज सच अ वंडरफुल वुमन आई लाइक टू कॉल हर द क्वीन मेकअप बिकॉज शी हैज़ द पावर टू कन्वर्ट अचीवर्स इनटू स्टार्स इन सच ग्लिटरिंग सेरेमनीज तो वाओ अवार्ड्स का एंथम जो मैंने लिखा था आज उसकी परफॉर्मेंस हुई है सो इन दैट कनेक्शन आई एम हियर एंड वाओ अवार्ड्स इज ऑलवेज अ वंडरफुल एक्सपीरियंस एंड वाओ अवार्ड के एंथम को जो आपने तैयार किया है हाँ जी एक मिनट ये फिर से कर सकते हैं आपको वाओ अवार्ड्स की लास्ट फोर लाइन सुनाना चाहूँगी जो बहुत ही स्पेशल है राइजिंग शाइनिंग स्माइलिंग द ग्राइंड आई हैव सर्वाइव्ड आई एम अ वाओ वुमन आई हैव अराइव्ड of themselves and I'm very happy and thankful to Shobha ma'am for giving me this award and acknowledging my work. Thank you.
बहुत ज़्यादा खुशी हुई. आई एम वेरी वेरी हैप्पी टू अचीव दिस. इट्स अ ट्रेडिशनल काइंड ऑफ अवार्ड विच प्रूव्स द कलश एंड ऑल एंड व्हाट सोसाइटी वर्क आई हैव डन फॉर द ऑर्फनेज और ओल्ड एज होम्स. आई विल कीप डूइंग सो. इफ इट हैज़ एनकरेज एनी ऑफ द लेडीज आई फाइंड माई सेल्फ वर्दी फॉर द अवार्ड एंड आई विल कीप डूइंग इट एज मच एज आई कैन. She is a wonderful lady, always inspirational for all the ladies around. And I've been hearing about her. I've tried to meet her so many times. Finally, I met her, and a very down-to-earth person, always loving and caring for everyone. जब आप कोई काम करते हो और जब इसे अवार्ड देकर अच्छी उसे एक मोटिवेशन मोटिवेट किया जाता है तो कितनी अच्छी बात है. और लाइफ में अवार्ड मिलना कितना खास होता है, मिलना होना चाहिए. जब कोई छोटा कोई भी काम करता है अगर आप उसको थोड़ा भी एनकरेज करते हो तो अ पर्सन टेंड्स टू डू मोर. सो दैट्स द रियल इंस्पिरेशन विच कीप्स यू गोइंग टू डू गुड थिंग्स मोर आई बिलीव. सबसे पहले तो शुक्रिया मैं शोभा जी का करना चाहूँगा कि हिंदुस्तान के मुख्तलिफ हिस्सों से उन कैडेट को चुनकर एक स्टेज पे लाना और उनके हुनर को सराहना और इस कदर सराहना बात को ध्यान में रखते हुए मैंने दिखाया कि अंधेरा घना है. अंधेरा घना है ये बेहतर है जुगनों के लिए. अंधेरा घना है ये बेहतर है जुगनों के लिए. शिद्दत से जो चलता सितार हो जाएगा. जितना आपके आसपास घना अंधेरा है आपके शाइन करने की उतनी ज़्यादा गुंजाइश है. थैंक यू. शुक्रिया. For this wonderful moment when Shobha Aryamma was felicitating Mr. Avinash Tripathi. He started his career as a theater actor and director with India's leading theater group IPTA 26 years ago, which was followed by news anchor, films and director for India's national channel Doordarshan 20 years ago. Thank you.
फिनाले तक जा पाऊंगी, क्योंकि हमेशा ऐसा यही कहा जाता है कि बिग बॉस में तो झगड़ा करना पड़ता है, ये करना पड़ता है, वो करना पड़ता है. आई प्लेड माई गेम बट आई प्लेड विद डिग्निटी एंड दिस इज द क्या कहते हैं उसका सबूत ये है आज. आई थिंक इट्स द एंटायर जर्नी. हिंदी में बात करूँ तो वो पूरा एक रूट होता है, इट्स नॉट जस्ट एनी वन पर्टिकुलर थिंग. सो आई थिंक टैलेंट इन जनरल बहुत बढ़िया. ऑल आई कैन से इज वाओ वाओ वाओ. थैंक यू. मेरी स्त्री तो मूवी थी पर भूतों से मुझे बहुत लगाव है और मुझे लगता है कि बहुत टफ एक्टिंग होती है. स्त्री से पहले मैंने एक तेलुगु फिल्म की थी, हॉरर फिल्म. उससे पहले मैं ये सोचती थी अरे यार हॉरर फिल्म में तो कोई एक्टिंग होती नहीं, हाँ हाँ करते रहो. पर नहीं, जब वो फिल्म मैंने की तब मुझे पता चला कि बहुत ज़्यादा टफ एक्टिंग होती है. तो ये किसी को बिलीव कराना कि आप पोजेस हो गए और आपके अंदर कोई आत्मा आ गई है, बहुत ज़्यादा एनर्जी लगती है उसमें, ईजी नहीं होती है. इट्स अनदर लेवल. क्यों नहीं, आफ्टर स्त्री तो आई थिंक भगवान ने बोला है, डोर्स खोल दिए कि एंड उसके बाद जितने मुझे प्रपोजल्स आए इंस्टा पे, मुझे नहीं लगता था कि एज अ विद माई नॉर्मल फेस मुझे इतना लोगों ने प्यार दिया होगा जितना चुड़ैल बन के. तो आई वुड लव टू प्ले एंड या वुमन पावर या.
सो फ्रॉड्स हैं, ये रिलीज हो रही है 18 जनवरी को. देर इज कपल ऑफ वेब सीरीज विच इज गोइंग टू बी आउट वेरी वेरी सून एंड या सो वेब सीरीज एंड फ्रॉड्स हैं. तो वाओ फैशन अवार्ड्स से यहां पे रखा गया था विमेंस इन फैशन अवार्ड. इस अवार्ड में आपको कितना अच्छा लगा और आपको किस अचीवमेंट को देखते हुए आपको अवार्ड दिया गया? मुझे एज एन एक्टर अवार्ड मिला है और आई फील वेरी वेरी ग्रेटफुल, वेरी ब्लेस्ड. यस्टरडे वाज अ स्त्री नाइट स्टार स्क्रीन अवार्ड्स में स्त्री को बहुत सारे अवार्ड्स मिले और आज स्त्री की स्त्री को वाओ अवार्ड मिला है. व्हाट कुड बी ब्यूटीफुल एंड इट फील्स रियली गुड. एंड ऑल्सो यू नो माई कॉम्प्लीमेंट्स टू शोभा मैम टू हैव सच अ प्लेटफॉर्म वेयर शी इज फेलिसिटेटिंग ऑल विमेन हुव डन गुड इन देयर फील्ड्स विच इज आई थिंक विमेन डोंट अप्रिशिएट देमसेल्व्स एज मच. एंड बहुत ज़रूरी है कि हम एक दूसरे को वो सपोर्ट और इनकरेजमेंट दें एंड दिस इज सच अ ब्यूटीफुल प्लेटफॉर्म. हैट्स ऑफ टू हर फॉर पुटिंग दिस शो टुगेदर. थैंक यू सो मच डार्लिंग. सबसे पहले तो किस अचीवमेंट को देखते हुए इस अवार्ड को दिया, वाओ अवार्ड से आपको नवाजा गया है? सो आई फील वाओ, दैट्स व्हाट आई हैव टू से. आई एम वेरी वेरी प्रिविलेज, वेरी ऑनर्ड दैट आई रिसीव दिस अवार्ड. और जब भी आपको कोई अवार्ड मिलता है, एक प्राउड फीलिंग के साथ साथ यू गेट मोटिवेटेड, यू गेट एनकरेज दैट यू वॉन्ट टू कॉन्ट्रीब्यूट मोर. एंड वेन एवर यू आर रिकग्नाइज, ऑफकोर्स ये बहुत ही ऑसम फीलिंग होती है एंड फील्स रियली इंस्पायरिंग, एक्सिलरेटिंग मोमेंट डेफिनेटली. एंड थैंक यू वाओ अवार्ड्स एंड थैंक यू शोभा जी फॉर bestowing me with this honor. आपको बहुत सारे अवार्ड्स मिले होंगे, लेकिन ऐसा कौन सा अवार्ड रहा जो आपको मिलने के बाद एक फर्स्ट टाइम रहा और बहुत ज़्यादा एक्साइटेड उस अवार्ड को पाकर आओ? Well, wow awards definitely yes. I have won one more award, the iconic awards. So this year I think God has been really kind and I want to thank all my well-wishers and supporters. When I received a call and I said I was informed ki wow awards ke liye nominate hue hai, I think it's one of the most special moments because women who are contributing to a worthy cause, that's what makes them worthwhile. And आपकी जो सक्सेस है, द जर्नी टू सक्सेस स्टार्ट्स विद योर ड्रीम, योर विजन. एंड वो जो पाथ होती है, यू स्टार्ट टू एंजॉय दोज लिटिल लिटिल मोमेंट्स. सो आई वुड डेफिनेटली से दिस इज वन ऑफ द स्पेशल अवार्ड्स फॉर मी. थैंक यू टू द एंटायर वाओ टीम. थैंक यू. Yes, of course it is difficult, but at the same time, you know, it is very interesting because I get to play two different characters. One is very simple and docile, the other one is totally opposite, a serial psycho killer. But I enjoyed it thoroughly and it was a great experience. पहला अवार्ड मेरी जिंदगी का, आई थिंक मुझे स्कूल से मिलने लग गया था. फॉर यू नो एज वी ऑल गेट अवार्ड्स फॉर एकेडमिक्स एंड ऑल, बट एक्टिंग की फील्ड में मेरा पहला अवार्ड था व्हेन आई वाज 15 इयर्स ओल्ड. आई डिड अ हिंदी फीचर फिल्म एंड फॉर दैट आई रिसीव्ड अवार्ड फ्रॉम सरोज खान जी फॉर बेस्ट एक्ट्रेस. एंड अगेन आई हैव अ बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड, वाओ अवार्ड. सो ऑफकोर्स दिस इज यू नो ग्रेट ऑनर एंड आई एम वेरी हैप्पी एंड थैंकफुल टू वाओ इवेंट्स एंड फैशन अवार्ड्स and Sonia. So thank you for it. तो बहुत सारी स्टार का सीरियस के फिल्म में भी नजर आ रहे, तो आपका भी आगे के लिए प्रोजेक्ट क्या कोई तैयारी है फिल्म? Currently, I'm just focusing on serials now. Obviously, who do not want to do this movies and all, but first serials and then my second step towards. Thank you. गुड इवनिंग, आई एम भारती छाबरिया और मैं फैशन डिज़ाइनर हूँ और स्टाइलिस्ट हूँ. तो आज ही मुझे मेरा अचीवमेंट है और वाओ एंड थैंक यू शोभा मेहरा एंड द टीम, वंडरफुल. मुझे आज बहुत खुशी हो रही है इतने सारे स्टार्स के बीच में और स्पेशली मेरे फेवरेट स्टार है सब्यासाची जी. आज उनके बीच में मुझे अवार्ड मिला है तो ये मेरे लाइफ के लिए एक अचीवमेंट है और ये आज मेरा ड्रीम पूरा हुआ. मुझे बहुत खुशी हुई है एंड जो प्रेस्टीज और जो ऑनर मुझे मिला है, जिसे समझ में आता है कि आप हार्डवर्क करो और उसका फल आपको आज नहीं तो कल ज़रूर मिलेगा. सो आई एम वेरी मच हैप्पी फॉर दिस अवार्ड. थैंक यू वाओ फॉर दिस अवार्ड. थैंक यू.
पे एक लोगों के बीच में चर्चा हो चुकी है और वाओ फैशन अवार्ड और बिजनेस अवार्ड जिस तरह से आज रखा गया, किस सोच के साथ रखा गया है और किन लोगों को इस अवार्ड से नवाजा गया? ये सोच इसलिए है कि ये वाओ बिजनेस और फैशन अवार्ड्स है, तो यहाँ बिजनेस कम्युनिटी और फैशन को मिक्स करके हम एक प्लेटफॉर्म खड़ा कर रहे हैं जहाँ दोनों विन विन सिचुएशन में होंगे। ये अवार्ड्स लेने के लिए लोग दूर दूर से आए हैं। वी हैव पीपल फ्रॉम ऑस्ट्रेलिया, वी हैव पीपल फ्रॉम रशिया, जर्मनी, नागपुर, जयपुर, जबलपुर, नागपुर एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ इंक्लूडिंग पुणे। So this is how we are creating a platform. We are collating people from different parts of India and globally to reach out to WOW. Because WOW is one platform where different communities connect together under one roof. And that is how they grow into a mutual expansion of business. So one celebrity nahi yahan par, kahi celebrity bhi yahan par maujood hai, jis pure events ko organize karne ke liye kitna kuch khaas banane ke liye kitna aapko किस तरह से पूरी टीम रहती है और आज किस तरह से इसको इतना अच्छा रूप दे पाते हैं? वेल, हर चीज़ के पीछे तो मेहनत लगती है फॉर श्योर। ओके, सेलिब्रिटीज़ का ये बहुत बड़ापन है क्योंकि वो लोग एक नेटवर्क के थ्रू आ ही जाते हैं और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उनकी, क्योंकि उनके वजह से एक कॉमन पब्लिक के बीच में एक ब्रिज बन जाता है। ओके, वो ब्रिज जो होता है यूजुअली